अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब। तो बेसिकली मेरी मम्मी ने मंगाया था कोरियन स्नैक, लेकिन ये जो कोरियन स्नैक है ये बेसिकली राजस्थान में बनते हैं। ये बहुत अच्छे थे टेस्ट में, लेकिन मुझे ये स्नैक्स खाने के बाद एक चीज़ पता चली कि अगर आपको कोई भी कंट्री का कुछ भी खाना है ना, डिशेस या स्नैक, वो आपको वहीं पर जाके खाना पड़ेगा अगर आपको रियल टेस्ट चाहिए तो। बिकॉज़ आप कितना भी कर लो इंडिया में, अगर आप कितना भी कोरियन फूड मंगा लो, वो इंडिया में ही बनकर आता है इंडियन मसालों के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। बाय।